हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जय राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। आज हम बात करेंगे दास ग्रेड 4 एलडीसी एंड स्टेनोग्राफर, पोस्ट कोड 802/23। अभी हाल फिलहाल में आपके एग्जाम वो खत्म हुए। 4 नवंबर को आपकी लास्ट शिफ्ट थी दास ग्रेड 4 एलडीसी स्टेनोग्राफर 802/23 पोस्ट कोड की। कितने कैंडिडेट आपके एग्जाम में अपियर हुए, कितने कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। आपका टायर 2 जो कि आपका स्किल टेस्ट है, टाइपिंग एंड स्टेनोग्राफर टेस्ट रहेगा आपका। कितनी आपकी कट ऑफ रह सकती है, फाइनल कट ऑफ आपकी क्या रहेगी, सेफ स्कोर आपका क्या रहेगा। लास्ट जो आपकी वैकेंसी आई थी दास ग्रेड 4 की, उसमें आपकी कितनी वैकेंसी थी, कितने कैंडिडेट क्वालिफाई कर पाए थे स्किल टेस्ट। कंप्लीट डिटेल्स के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और DSSB की सभी इंफॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं दास ग्रेड 4 सर्विस डिपार्टमेंट की आपकी टोटल कितनी वैकेंसी है। देखिए पहले कितनी वैकेंसी थी, बाद में आपकी कितनी वैकेंसी इंक्रीज की गई थी। टोटल पहले आपकी 1672 वैकेंसी थी जो सिर्फ आपकी दास ग्रेड 4 की सर्विस डिपार्टमेंट की वैकेंसी थी, जो कि आपकी बाद में इंक्रीज करके 2347 675 वैकेंसी आपकी इंक्रीज की गई थी। कैटेगरी वाइज की बात करें, जर्नल की, जहां पहले आपकी 788 थी, अब आपकी 1060 वैकेंसी हो चुकी है। ओबीसी की आपकी 500 वैकेंसी थी, अब आपकी 629 वैकेंसी हो चुकी है। एससी की आपकी 194 वैकेंसी थी, अब आपकी 331 वैकेंसी है। एसटी की आपकी 40 वैकेंसी थी, अब आपकी 109 वैकेंसी हो चुकी है। ईडब्ल्यूएस की आपकी 150 वैकेंसी थी, अब आपकी 218 वैकेंसी है। टोटल जहां पहले आपकी 1672 वैकेंसी थी, अब 2347 आपकी टोटल वैकेंसी है दास ग्रेड 4 सर्विस डिपार्टमेंट की, जिसमें आपकी वैकेंसी इंक्लूड है पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट की आपकी 132 वैकेंसी, एक्स सर्विसमैन की आपकी 268 वैकेंसी एंड स्पोर्ट्स पर्सन की आपकी 109 वैकेंसी इंक्लूड है 2347 वैकेंसी में। ये आपकी है दास ग्रेड 4 की सर्विस डिपार्टमेंट की वैकेंसी। स्टेनोग्राफर की आपकी जो वैकेंसी है सर्विस डिपार्टमेंट की, पहले आपकी 143 वैकेंसी थी, 143, अब आपकी 163 163 आपकी हो चुकी है। जनरल की आपकी 67, ओबीसी की 37, एससी की 27, एसटी की 21, ईडब्ल्यूएस की आपकी 11, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट आपकी 20, एक्स सर्विसमैन की आपकी 27 एंड स्पोर्ट्स पर्सन की आपकी 5। टोटल 163 वैकेंसी अब हो चुकी है स्टेनोग्राफर की सर्विस डिपार्टमेंट की। टोटल जो वैकेंसी है वह आपकी है 3036 आपकी टोटल वैकेंसी है पोस्ट कोड 802/23, जिसमें आपकी एलडीसी की वैकेंसी है 2828, जो कि आपकी सभी डिपार्टमेंट की मिला के है, जिसमें आपका सर्विस डिपार्टमेंट भी है और अदर डिपार्टमेंट्स भी। स्टेनोग्राफर की बात करें तो टोटल 208 वैकेंसी आपकी स्टेनो की, सभी डिपार्टमेंट की मिला के आपकी वैकेंसी है। टोटल की बात करें 802/23 में तो 3036 आपकी टोटल वैकेंसी है। एलडीसी की बात करें जर्नल की 1265, ओबीसी की 763, एससी की 382, एसटी की 147, ईडब्ल्यूएस की आपकी 271। ये आपकी टोटल वैकेंसी है एलडीसी की, जिसमें आपका दास ग्रेड 4 है, जूनियर असिस्टेंट है, असिस्टेंट ग्रेड 3 है। ये आपकी टोटल 2828 वैकेंसी है। स्टेनोग्राफर की बात करें टोटल 208 है। कैटेगरी वाइज की बात करें 91 आपकी जनरल की, 46 ओबीसी की, 33 आपकी एससी, 23 आपकी एसटी, 15 आपकी ईडब्ल्यूएस की। ये आपकी कैटेगरी वाइज वैकेंसी है स्टेनोग्राफर की। देखिए अब हम बात करते हैं जो आपकी लास्ट वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी थी, क्या सेफ स्कोर था, क्या आपकी कट ऑफ थी, कितने कैंडिडेट क्वालिफाई कर पाए थे, इस बार कितने कैंडिडेट है जो आपका क्वालिफाई कर पाएंगे। देखिए आपकी लास्ट वैकेंसी 2017 एंड 2018 में आई थी दास ग्रेड 4 की। 2017 में टोटल आपकी 842 वैकेंसी थी, जबकि 2018 में आपकी 79 वैकेंसी टोटल थी। देखिए 2018 में जो आपकी वैकेंसी आई थी, पहले आपका 2017 की जो वैकेंसी आई थी उसका एग्जाम हुआ था, कुछ दिन बाद आपका 2018 की जो वैकेंसी थी उसका एग्जाम हुआ था।
2017 में आपकी जनरल की 400, 170 आपकी ओबीसी की, एससी की 106, 166 आपकी एसटी की। ये आपकी टोटल वैकेंसी थी। स्किल टेस्ट के लिए कितने कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया था? 41,710 कैंडिडेट थे आपके जो एग्जाम में अपीयर हुए थे। 2017 की जो आपकी वैकेंसी थी, पोस्ट कोड था आपका 2/17 आपका पोस्ट कोड था। टोटल 41,710 कैंडिडेट थे जो आपके एग्जाम में अपीयर हुए थे। 2019 में आपका एग्जाम हुआ था, ऑनलाइन एग्जाम हुआ था आपका, वेरिया शिफ्ट में आपका एग्जाम रहा था। 1:6 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया था। स्किल टेस्ट के लिए आपका 5,404 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया था। देखिए आपका 1:6 है वो कैटेगरी वाइज है। जैसे जनरल की आपकी 10 वैकेंसी है तो 1/6 60 कैंडिडेट को बुलाया गया। टोटल का 1/6 नहीं है आपका, ये आपका कैटेगरी वाइज का 1/6 है। कुछ कैटेगरी में आपका 10 टाइम्स कैंडिडेट को भी शॉर्टलिस्टेड किया गया था। जैसे कि देखिए जनरल के आपके 400 वैकेंसी थी आपकी, 2402 कैंडिडेट थे जिनको शॉर्टलिस्टेड किया गया था स्किल टेस्ट के लिए। ओबीसी 170 वैकेंसी थी, 1020 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया था। एससी की 106 वैकेंसी थी, 636। एसटी की 166 वैकेंसी थी, 1001 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया था आपका स्किल टेस्ट के लिए। सेम आपका एक्स सर्विसमैन, स्पोर्ट्स पर्सन एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का था। कट ऑफ की बात करें स्किल टेस्ट की, 131.71 आपकी जनरल की, 113.41 आपकी ओबीसी की, 116.54 आपकी एससी की, एसटी की 74.01, एक्स सर्विसमैन की आपकी 70.14, स्पोर्ट्स पर्सन के आपके 63.81, पीएच कैंडिडेट ओएच 101.66, वीएच 61.88, एचएच 61.31। यह आपकी स्किल टेस्ट के लिए कट ऑफ थी। टोटल 5,404 कैंडिडेट को बुलाया गया था स्किल टेस्ट के लिए, जिसमें से आपके 4,437 कैंडिडेट, मतलब टोटल 82% कैंडिडेट थे जो आपके एग्जाम में अपेयर हुए थे स्किल टेस्ट के टाइपिंग टेस्ट में, जिसमें से आपके 1893 कैंडिडेट ही क्वालिफाई कर पाए थे टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट में क्या आपका 30 वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी टाइपिंग एंड 35 वर्ड पर मिनट फॉर इंग्लिश टाइपिंग थी, आपकी टाइपिंग स्पीड थी। 4,437 कैंडिडेट आपके अपियर हुए थे, जिसमें से 1893 कैंडिडेट आपके क्वालिफाई कर पाए थे, मतलब लगभग आपका 42% कैंडिडेट है जो टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई कर पाए थे। फाइनल मेरिट क्या रही थी आपकी 2/17 पोस्ट कोड की, 149 आपकी जनरल की, 139 आपकी ओबीसी की, 132 आपकी रही थी एससी की, 83 रही थी आपकी एसटी की, एक्स सर्विसमैन की आपकी 76, स्पोर्ट्स पर्सन की आपकी 64 एंड आपका OH 124 रही थी, VH की 65 एंड HH की आपकी 75। ये आपकी फाइनल मेरिट रही थी 2/17 की। अब हम बात कर रहे हैं 20/18। जनरल की आपकी 47 वैकेंसी थी, ओबीसी की 19 एंड एससी की आपकी 13 वैकेंसी थी। 16 वैकेंसी आपके इंक्लूड थी इसमें, जो कि आपकी एक्स सर्विसमैन, स्पोर्ट्स पर्सन एंड आपका पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की। टोटल 79 वैकेंसी थी आपकी। स्किल टेस्ट के लिए 940 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया था। 40,200 कैंडिडेट आपके रिटर्न एग्जाम में अपियर हुए थे, जिसमें से 940 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया था। 1:10 में शॉर्टलिस्टेड किया गया था इस वैकेंसी में 20/18 में, जबकि आपके 2/17 में 1:6 में बुलाया गया था। देखिए 940 में से कितने कैंडिडेट आपके एग्जाम में अपियर हुए थे स्किल टेस्ट के, तो 727, लगभग आपका 77% अटेंडेंस रही थी आपकी। 727 में से 395 कैंडिडेट सिर्फ क्वालिफाई कर पाए थे, लगभग आपका 54% रहा था। स्किल टेस्ट की आपकी जो कट ऑफ थी 137 आपकी जनरल की, 127 आपकी ओबीसी की, एससी की 121 रही थी। फाइनल मेरिट जो रही थी आपकी 20/18 में 152 आपकी जनरल की, ओबीसी की 143, एससी की 128
ये आपकी फाइनल कट ऑफ रही थी 20/18 की। तो देखिए अब बात करते हैं 802/23 की, जिसमें आपकी एलडीसी की टोटल वैकेंसी 2828 एंड स्टेनो की टोटल वैकेंसी आपकी 208, टोटल 3036 वैकेंसी आपकी। देखिए अलग अलग कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, जो आपका स्टेनो का उसमें अलग कैंडिडेट की कट ऑफ रहेगी, एलडीसी आपकी अलग रहेगी। एलडीसी की आपकी 828 वैकेंसी है। तो इसमें देखिए टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको 17,000 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, लगभग आपका 1:6 रहेगा। ई डोजर के लिए फिर आपके 5,700 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, टोटल 2828 वैकेंसी आपकी। 5700 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, उसके बाद आपकी फाइनल रिजल्ट आएगा। स्टेनो की बात करें 208 वैकेंसी है, लगभग आपके 2100 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा आपका स्किल टेस्ट के लिए। स्टेनो टेस्ट रहेगा आपका 1:10 में, ये आपका रहेगा। ई डोजर के लिए 450 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, फिर आपका फाइनल रिजल्ट रहेगा। अब हम बात करते हैं क्या कट ऑफ रहेगी, क्या सेफ स्कोर आपका रह सकता है। देखिए आपकी रो मार्क्स के अकॉर्डिंग कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड आपकी कट ऑफ है, लगभग आपकी कट ऑफ रहने वाली है रो मार्क्स की। नॉर्मलाइजेशन कितने मार्क्स का होता है उस पर डिपेंड करता है आपकी मेरिट कितनी हाई रहेगी या कितनी लो हो सकती है। देखिए बात करते हैं एलडीसी की, कितनी आपकी कट ऑफ रह सकती है स्किल टेस्ट के लिए। 17,000 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए। तो देखिए जनरल की बात करें 115 से 120, ओबीसी की 100 से 110, एससी की 110 से 115, एसटी की 80 से 90, ईडब्ल्यूएस आपकी 120, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट आपकी 90 से 100, एक्स सर्विसमैन की आपकी 80, स्पोर्ट्स पर्सन की आपकी 80 से 85। ये आपकी कट ऑफ रहने वाली है स्किल टेस्ट के लिए। 17,000 कैंडिडेट को आप शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए, आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए। जनरल की 135 से 140, ओबीसी की 120 से 125, एससी की 125 से 130, एसटी की आपकी 100 से 105, एक्स सर्विसमैन की आपकी 130 से 140, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट आपकी 100 से 110, एक्स सर्विसमैन की आपकी 90 से 95, स्पोर्ट्स पर्सन की आपकी 90 से 100। ये आपकी रहने वाली है फाइनल कट ऑफ। यदि आपके इतने मार्क्स है रो मार्क्स, तो आप सेफ मान के चलिए, आप सिर्फ अपनी टाइपिंग क्लियर कीजिए, आपका सिलेक्शन 100% है। 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा यदि आपके रो मार्क्स के अकॉर्डिंग इतने मार्क्स है और आपकी टाइपिंग है वो क्लियर हो जाती है। देखिए 17,000 कैंडिडेट है जो आपके, जिनको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए, जिसमें से मान लीजिए आप लगभग आपके 10 से 11,000 कैंडिडेट है जो कि एग्जाम में अपीयर हो गए। अब बात करते हैं कितने कैंडिडेट है वो क्वालिफाई कर पाएंगे आपका स्किल टेस्ट। लास्ट वैकेंसी का अभी डाटा आपने देखा, कितने कम कैंडिडेट है जो कि आप क्वालिफाई कर पाते हैं स्किल टेस्ट। देखिए इस बार आपके 17,000 कैंडिडेट है जिनको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए। उसमें से आपके 10 से 11,000 कैंडिडेट आप मान के चलिए कि अपीयर हो गए आपके एग्जाम में, जो कि आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा उसमें अपीयर हो गए। उसमें से आप मान के चलिए, जैसे मान लीजिए आपके 11,000 कैंडिडेट है जो कि आपके स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट में अपीयर होते हैं, उसमें से 5 से 6,000 कैंडिडेट है जो कि क्वालिफाई कर पाएंगे आपका स्किल टेस्ट। 50% आप मान के चलिए, लास्ट वैकेंसी के अकॉर्डिंग आपके 42% थे, इस बार आपके 50 से 55 मान के चलिए आप कि 55% आपके क्वालिफाई कर पाएंगे, लगभग 6,000 कैंडिडेट आपके क्वालिफाई कर पाएंगे स्किल टेस्ट। देखिए स्किल टेस्ट जिसने भी क्वालिफाई कर लिया और आपके मार्क्स है जो बताए गए हैं रो मार्क्स, उसके अकॉर्डिंग आपके मार्क्स है तो आपका सिलेक्शन है वो हो जाएगा। अपनी टाइपिंग अभी से स्टार्ट कर दीजिए, बहुत जल्द आपका रिजल्ट आएगा। मे बी जनवरी या फरवरी में आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है। जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा 1 से 1.5 महीने के अंदर आपकी टाइपिंग टेस्ट है वो हो जाएगी। तो अभी से अपनी टाइपिंग वो स्टार्ट कर लीजिए। आप स्टेनो की बात करें, स्टेनो की क्या कट ऑफ रह सकती है, तो लगभग जो आपको कट ऑफ बताई है दास ग्रेड 4 की, उसमें प्लस माइनस आप कर सकते हो 4 से 5 नंबर, ये आपकी रहेगी स्टेनो की। क्योंकि स्टेनो की आपकी वैकेंसी कम है, एलडीसी की आपकी बहुत ज्यादा वैकेंसी है, लेकिन स्टेनो में आपका कम कंपटीशन रहेगा अकॉर्डिंग टू आपका एलडीसी के। तो लगभग आपकी यही सेम कट ऑफ रहने वाली है स्टेनो की भी एलडीसी की भी।
यदि आपके इतने मार्क्स है तो आप सेफ मानिए, जितने फाइनल मेरिट मैंने आपको बताई है फाइनल लिस्ट, यदि आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं विदाउट नॉर्मलाइजेशन तो आप सेफ मानिए अपने आप को, अपनी तैयारी कीजिए। बहुत अच्छी वैकेंसी आपकी 10 ग्रेड 4 की। यही एक इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। जल्द मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। फिर भी यदि आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। थैंक यू।